पाँच दशमिक आठ किलोमीटर ऊपर एक चक्रवात संचालन के रूप में सक्रिय है उससे साथ जुड़े हुए जो तो हमारा ट्रॉफ है लगभग सात दशमिक छः किलोमीटर ऊपर ये फिफ्टी फोर डिग्री ईस्ट और ट्वेंटी फाइव डिग्री नॉर्थ के ऊपर ये अभी भी बना हुआ है और ये दो जो खास करके ये दोनों जो पश्चिमी विक्षोभ है उसके चलते हमारा जो है पाँच से सात तारीख तक उत्तर पश्चिम भारत और के मैदानी इलाके और उसके साथ साथ आने वाले अगले एक वीक तक पश्चिम हिमालय क्षेत्रों में बारिश देखने को मिल सकता है खास करके पाँच और छः तारीख को जम्मू कश्मीर में हमारा हैवी फॉ रेनफॉल यानी कि भारी बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है वही डेंस फॉक और कोल्ड डे का बात करें तो अगले चौबीस घंटे तक हमारा उत्तर पश्चिम भारत और मध्य भारत के कुछ इलाकों में ये कोल्ड डे कंडीशन एंड डेंस फॉक देखने को मिल सकता है फोरकास्ट ऑफ टेम्परेचर का बात करें जो है न्यूनतम तापमान है अगले आने वाले दो से मतलब जो तापमान है लगभग और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में आने वाले पाँच दिनों में दो से तीन डिग्री तक बढ़ने का चांसेस है वही हमारा मध्य भाग देश के मध्य भाग और पूर्वी भाग में अगले आने वाले तीन दिन में ज़्यादातर बदलाव देखने का संभाव नहीं है संभावना नहीं है वहीं पर बाद में तीन दिन के बाद दो से तीन डिग्री तक राइज कर सकता है खास करके महाराष्ट्र इलाके में लेकिन दो से तीन डिग्री तक तापमान गिरावट होने का संभावना है और गुजरात इलाके में ज़्यादा चांसेस देखने को नहीं मिल सकता उसको देखते हुए तापमान के बात करें और जो कोल्ड डे का कंडीशन देखते हुए खास करके हमारा पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश राजस्थान मध्य प्रदेश ये सब इलाकों में कोल्ड डे कंडीशन प्रिवेल कर सकता है अगले 24 घंटे में खास करके दो आज के लिए और उसके साथ साथ डेंस पक का बात करें तो हिमाचल प्रदेश पंजाब उसके साथ वेस्ट उत्तर प्रदेश हमारा मध्य प्रदेश ये सब इलाकों में घने कोहरे देखने, को देखने को मिल सकता है वही आसाम और उसके सटे हुए मिजोरम मेघालय और जो है मणिपुर ये सभी इलाकों में भी डेंस फॉक देखने को मिल सकता है ग्राउंड फर्स्ट का बात करें तो अरुणाचल प्रदेश मेघालय उसके साथ तथा मणिपुर मिजोरम ये सभी इलाकों में ग्राउंड फर्स्ट होने का देखने को चांसेस है वही तीन तारीख का बात करें तो ये जो डेंस फॉक का लेयर है उसका प्रभाव कम हो जाएगा और ख़ास करके ये पश्चिम भूखोप जैसे जैसे आगे बढ़ेगा तापमान भी दिन का तापमान के ऊपर भी प्रभाव पड़ेगा इसी बिहार में हमारा कोल्ड वेब कंडीशन देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है हिमाचल और मध्य प्रदेश में डेंस पफ को देखते हुए हमारा येलो अलर्ट जारी किया है ग्राउंड फ्रॉस्ट कंडीशन के लिए भी हम जो है खास करके मेघालय उसके साथ मणिपुर मिजोरम अरुणाचल प्रदेश के लिए येलो अलर्ट जारी किए हैं और डेंस फॉक के लिए पाँच दिन के लिए खास करके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में हम येलो अलर्ट जारी किए हैं चार तारीख का बात करें खास करके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी डेंस फॉक का कंडीशन रहेगा पाँच तारीख को जैसे बोल गए बोला जा रहा था कि भारी बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है जम्मू कश्मीर लद्दाख ये सब इलाकों में हैवी रेनफॉल के साथ साथ स्नोफॉल भी होने का चांसेस है उसके साथ साथ बिजली का साथ बारिश भी हुँ, हुँ, का पूर्वानुमान किया गया है वही हिमाचल प्रदेश और खास करके जो जम्मू कश्मीर ये दोनों एरिया में हमारा जो बारिश के साथ और ठंडा स्ट्रम एक्टिविटी भी रहने के साथ